इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ। जितना मर्जी अच्छा गाना मैं अपने रिंगटोन में लगा दूं, ताकि किसी का फ़ोन आए मेरे को दिल से सुकून मिले कि हाँ किसी का फ़ोन आया है, मुझे अच्छा महसूस हो। लेकिन जब मेरे मालिक का फ़ोन आता है ना, कसम भगवान की, झूठ नहीं कह रहा, उस गाने से नफरत हो जाती है। फिर क्या करूं यार, बता तू, बता तेरे को कैसा लगता है? लेकिन एक सेकंड, मतलब फैमिली देखती है वीडियो, फैमिली साला गंदी गंदी वीडियो बना रहा है।